इतनी अच्छी दवा आपके पास। ऐसे ही कुछ और दवाएं बताऊं आपको जो आपके ही घर में है। आपको अगर बहुत गंभीर सिर दर्द होता है, माइग्रेन की स्थिति है, बहुत अच्छी दवा अपने घर में है मेथी का दाना। आधा चम्मच मेथी दाना रात को पानी में भिगो दीजिए, रात भर उसको रखिए, सुबह मेथी दाने को चबा के खाइए और पीछे से पानी पी लीजिए। ये सिर दर्द भी ठीक कर देता है। और एक अच्छी दवा है सिर दर्द की, गाय का देशी घी नाक में एक एक बूंद डालकर रात को सोना। देशी गाय का घी हल्का गर्म करिए और रात को नाक में एक एक बूंद डालकर सो जाइए। इससे भी सिर के सभी तरह के दर्द ठीक होते हैं। और देशी गाय का घी जब आप नाक में डालेंगे तो इससे सिर दर्द ठीक होता है, ये तो एक बीमारी है। और एक बीमारी इससे ठीक होती है, जिनको नाक से अक्सर खून निकलता है और जिनकी नक्सीर की बीमारी है, नाक फट जाती है, खून निकलता है, उनकी बीमारी भी यही देशी गाय के घी से ठीक हो जाती है। और एक बीमारी इससे ठीक होती है, जो लोगों को रात में नींद नहीं आती और बिस्तर पे करवटें बदलते रहते हैं, उनकी नाक में गाय का घी डाल के सोइए, बहुत अच्छी नींद आती है। और एक बीमारी इससे ठीक होती है, जिन लोगों की अक्सर नाक बंद हो जाती है और मुंह से सांस लेते हैं, उनकी नाक में देशी गाय का घी डालिए तो नाक एकदम खुल जाती है। और एक बीमारी इससे ठीक होती है, कोई लोग रात को सोते समय नाक से बहुत आवाज करते हैं, खर्राटे लेते हैं। सोने वाला तो मस्त सोता है, उसका पड़ोसी बेचारा परेशान होता है। तो जिनको खर्राटे आने की बीमारी है, जिनकी नाक बजती है, उनकी नाक में देशी गाय का घी डालिए हल्का गर्म करके, हमेशा के लिए नाक बजना बंद हो जाए। इतनी अच्छी दवा। और एक बीमारी में ये दवा काम आती है कि जब किसी को सर्दी हो, नजला हो, बार बार सर्दी हो, बार बार नजला हो, नाक से छींक आती हो, नाक से बार बार पानी निकलता हो, ऐसे सभी लोगों को कहिए कि वो देशी गाय का घी नाक में डाल के सोए। छींकें आना बंद होगा, नाक से पानी आना बंद होगा और नाक की कई बीमारियां ठीक होंगी। अब देशी गाय का घी कहां से मिलेगा? आप देशी गाय का दूध खरीदिए, दूध को दही बनाइए, दही से मक्खन निकालिए, मक्खन को गर्म करिए, फिर जो घी बनेगा ये घी नाक में डालिए, ये घी काम का है। में बहुत सारी माताएं मलाई से घी निकालती हैं, वो अच्छा तरीका नहीं है। पहले दूध को गर्म करके दही जमाएं, दही का मट्ठा बनाएं, उससे मक्खन निकले, मक्खन को गर्म करके घी बने।